السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا النبي والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله؟ ألا إن نصر الله قريب. صدق الله العلي العظيم، وبلغنا رسولنا النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. یہ آیت مبارکہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 214. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے پہلے ذکر فرمایا کہ آپس میں جو ہے اختلاف نہ کریں. اگلی امت نے اختلاف کیا اور ان میں سے حق اللہ تبارک و تعالیٰ نے حق کی ہدایت مومنین کو عطا فرمائی. اب مومنین کو حق کی ہدایت عطا فرمائی اور اللہ نے اپنے محبوب کو بھی اس امت میں مقروض فرمایا. تو رب فرماتا ہے اب تم یہ مت سمجھنا کہ بڑی آسانی سے جنت میں داخل ہو جاؤ، بلکہ اس ہدایت کو سنبھالنا مل تو گئی لیکن اب اسے سنبھالنا یہ بڑا مشکل بن رہا ہے، اس ہدایت کو سنبھالنا. اسی کو رب فرماتا ہے ام حسبتم ان تدخلوا الجنۃ، کیا تم یہ سوچتے ہو، کیا تم یہ گمان کرتے ہو، یہ خیال کرتے ہو کہ جنت میں ایسے ہی چلے جاؤ، ان تدخلوا الجنۃ کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے. ولما یأتیکم مثل الذین خلوا من قبلکم، حالانکہ تم سے پہلے جو امتیں گزری ان پر جو کچھ نازل ہوا تھا، جو مصیبتیں، پریشانیاں، مشقتیں انہیں لاحق ہوئی، وہ تو اب تک تم پر آئی بھی نہیں، وہ تو اب تک تم پر آئی نہیں. تو کیا تم یہ سوچتے ہو کہ ایسی مصیبتیں آئے بغیر، پریشانیاں اور مشقتیں اٹھائے بغیر تم ایسے ہی جنت میں داخل ہو جاؤ گے؟ مستهم البأساء والضراء، رب فرماتا ہے ان پر پریشانیاں اور مشقتیں، تکلیفیں نازل ہوئی، انہیں پہنچی، وزلزلوا اور انہیں ہلا دیا گیا، ہلا ہلا دیا گیا. یہ اصل میں زلزلہ سے بنا، زلزلہ ہم کہتے ہیں، زلزلہ آیا ہم کہتے ہیں، یہ بھوکمپ کو عربی لفظ ہے زلزلہ، اصل لفظ ہے زلزلہ، یعنی کہ پھسلنا، ہل جانا، حرکت کرنا، حرکت کرنا ہے، تھوڑا سا حرکت کرنا، ادھر سے ادھر ہونا، یہ ایک بار یہ ہوئے تو یہ ہے زلزلہ، لیکن بار بار بندہ ہل جائے تو اسے کہتے ہیں زلزلہ، زلزلہ ڈبل یعنی زلزلہ، یہ ڈبل ہو گیا کہ بندہ یعنی بار بار حرکت کرے، بار بار ہلے. تو اسی کو رب نے فرمایا وزلزلوا، اور انہیں ہلا ہلا دیا گیا، بالکل انہیں حرکت دے دی گئی. حتی یقول الرسول، یہاں تک کہ جو ان کے رسول تھے، جو پیغمبر تھے، انہوں نے بھی کہا والذین آمنوا معہ، اور جو ایمان والے اس رسول کے ساتھ تھے انہوں نے بھی کہا، کیا متا نصر اللہ، ارے اتنی پریشانیاں تھیں، اس میں اللہ اور کب مدد آئے گی، اللہ مدد کب آئے گی؟ تو اللہ نے بشارت دی الا ان نصر اللہ قریب، سنو بے شک اللہ کی مدد قریب ہے، اللہ کی مدد قریب ہے. تو کہتے ہیں کہ اگلی امتوں پر ایسی پریشانیاں، ایسی مصیبتیں آئیں کہ ان کے حالات بڑے دگرگو ہو گئے، بڑے یعنی سخت حالات ہو گئے، لیکن پھر بھی وہ دین سے پلٹے نہیں. سے پہلے کی تفسیر میں، ایک تفسیر میں بیان کیا تھا اصحاب اخدود کا واقعہ، انہیں آگ میں ڈال دیا گیا، یہاں تک کہ وہ عورت جو بچہ گود میں لے کر آئی اسے آگ میں ڈالا جا رہا تھا، وہ تھوڑی سی جھجکی تو چھوٹے بچے، دودھ پیتے بچے نے کہا امی جھجکو مت، کود جاؤ اللہ کی رضا کے لیے، اللہ اسی سے راضی ہوگا، تو کود گئے. اسی طرح سے حضرت خباب ابن حرج رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں، ان سے روایت ہے، وہ عرض کرتے ہیں کہ وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کی دیوار سے، خانہ کعبہ کے سائے ٹیک لگا کر، اپنی چادر مبارک سے ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے تھے. تو حضرت خباب ابن حرج جو ہے وہ فرماتے ہیں کہ ہم نے عرض کیا، صحابہ نے اپنی مصیبتیں، اپنی پریشانیاں، اپنی تکلیفوں کو بیان کیا اور عرض کیا رسول آپ دعا کیوں نہیں کرتے، آپ ہمارے لیے دعا کیوں نہیں کرتے کہ ساری مصیبتیں ٹل جائیں؟ سرکار نے فرمایا کیا تمہیں پتا نہیں تم سے اگلی امتوں پر تو اس سے بھی زیادہ سخت مصیبتیں اور تکلیفیں آئیں، ان میں سے کسی کو آگ میں ڈالا گیا، کسی کو جو ہے سلی پر چلایا گیا، کسی کے دو ٹکڑے کر کے چیر، آرے سے دو ٹکڑے کر کے چیر دیا گیا، اور کسی کے یعنی کچھ لوگ ایسے تھے جن کے سروں پر لوہے کی کنگیاں چلا کر ان کی کھال ادھیڑ دی گئی، ان کی کھالیں یعنی کہ کھینچ دی گئی، اور
इस तरह के यानी सख्त तकारीफ उनको तकारीफ में उन्हें मुबतला किया गया, लेकिन उसके बावजूद भी वो अपने दीन से पलटे नहीं, वो अपने दीन पर ईमान पर साबित कदम रहे। ऐसी मुसीबत तो अभी तुम्हें पहुंची भी नहीं, तुम बड़ी जल्दी करते हो, बड़ी जल्दी करते हो, जल्दी मत करो, अल्लाह की मदद आएगी, अल्लाह की नुसरत ईमान आएगी। ये आयत मुबारका जो अभी यानी सूरह बकरा के 214 नंबर की आयत है, ये आयत मुबारका इसका शान नुज़ूल ये है कि ग़ज़वे अहज़ाब, ये ग़ज़वे अहज़ाब एक नाम है और सूरह अहज़ाब पूरी सूरत इस ग़ज़वे के बारे में नाज़िल हुई। जब वो आएगी तो तब उसका फिर से दोबारा जिक्र होगा, लेकिन ये कि यहाँ भी जिक्र आया तो मैं उसके तारक से बता दूँ। इसी ग़ज़वे अहज़ाब को ग़ज़वे खंदक भी कहते हैं। ये सन हिजरी पांच में माह शव्वाल में वाक़ हुआ, माह शव्वाल का आखिरी दिन कल से जो है एक से ज्यादा, बल्कि मगरिब बाद से एक से ज्यादा शुरू हो चुका है, मगरिब बाद से एक से ज्यादा शुरू हो गया। ये आखिरी दिन था जो हमने गुजारा शव्वाल का, तो माह शव्वाल ही में ये सन हिजरी पांच में दसवें खंदक वाक़ हुआ। इसे खंदक भी कहते हैं, दसवें अहज़ाब भी कहते हैं। दसवें अहज़ाब कहने की वजह यह है कि चूंकि कुफार मुशरिकीन जितने थे, यानी कि कुरैश के जो थे वो 6,000 की तादाद में थे, और कबीले बनु गफ़वान, कबीले बनु सुलैम और दीगर कबाइल, ये सब मिलकर 4,000, टोटल 10,000 कुफारे यानी कुरैश जो है कुफारे मक्का, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों के खिलाफ हमला करने के लिए मदीने मुनव्वरा आए थे, मदीने में हमले के लिए आए थे। 10,000 का लश्कर आया था, इधर सहाबा इकराम 3,000 की तादाद, 3,000 सहाबा इकराम सरकार के साथ थे, दीगर औरतें बच्चे वो सब मदीने मुनव्वरा में थे। सरकार और सहाबा इकराम मदीने से बाहर तशरीफ लाए, तो कहते हैं कि ये आयत मुबारका उसी मौके पर नाज़िल हुई, उसी मौके पर, यानी हालात इतने सख्त हो गए थे, सख्त ठंडी थी, खंदक खोल रहे थे, सख्त ठंडी का आलम था, सामने 10,000 का लश्कर और भूख प्यास की शिद्दत थी। तो खंदक के इस खोलने के मौके पर याद पा गया, यानी अल्लाह ताला सूरह अहज़ाब में फरमाता है इनका हाल खौफ और शिद्दत, यानी कि शिद्दत है ठंडी, सख्त ठंडी और फिर साथ में भूख प्यास, ये सारी यानी मुसीबतें एक साथ आ गई। उधर यहूदियों और नाफिकों का खतरा मदीने मुनव्वरा के अंदर, यहूदियों और नाफिकों का खतरा, और बाहर उधर 10,000 जो लश्कर आ रहा था उनका खतरा, ये सारी मुसीबतें एक साथ आई। और हाल ये चाहता था, कुरान में इनकी हालत को बयान फरमाता है कि बलगल बलगतिल कुलूबु कुलूबुल हनाजिर, उनके दिल हलक तक पहुंच गए थे, मोमिनीन के दिल जो है वो हलक में आ गए थे, यानी इतनी सख्त तकलीफ थी। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें तसल्ली के लिए और इन्हें सुकून दिलाने के लिए आत्मा का नाजिल फरमाए, और इन्हें कुव्वत दिलाने के लिए, ताकत दिलाने के लिए, इनकी तशजीह के लिए आत्मा का नाजिल हुई। कि क्या है, मोमिनीन ये समझते कि ऐसे ही जन्नत में दाखिल हो जाएंगे, उन पर मुसीबतें नहीं आएंगी, नहीं, ये मुसीबतों तो बर्दाश्त करनी पड़ेगी, ये मुसीबतें तो आएंगी, बल्कि अगली उम्मतों के हालात देखो, उन पर तो कैसी कैसी सख्त मुसीबतें आई, फिर भी उन्होंने सब्र किया, अपने ईमान पर कायम रहे, अल्लाह ने उन्हें जन्नत अता फरमाई। तो ऐ मोमिनो, तुम्हें भी तो थोड़ा सा सब्र करना। अच्छा, ये कि अब हसे तुम क्या ये सोचते हैं, क्या तुम ये सोचते हो कि जन्नत कैसे चले जाओगे, तो मुराद यहाँ सवाल है, लेकिन मकसद है मोमिनीन को उभार, उन्हें उभारना मकसद है कि तुम साबित कदम रहना। ये उभारना मकसद ये नहीं है कि मोमिनीन के यानी जो है मोमिनीन जो है वो दीन ईमान से यानी दीन इस्लाम से पलटने वाले थे, ईमान छोड़ देते, या उनके दिल में ये खतरा हुआ कि यार ये कैसा मदद कब आएगी, ऐसा कुछ नहीं हुआ ना उनके दिल में ईमान से। हालांकि इस आयत मुबारका और जंग खंदक से पहले भी, और ये तो मदीना हिजरत हुई और 5वीं हिजरी की बात है, आप हिजरत से पहले मक्के मुअज्जमा में सहाबा को देखिए, हज़रत बिलाल हबशी को देख लीजिए, और हज़रत अम्मार बिन यासिर को देखें, उनके वालिदैन के साथ जो सलूक हुआ, और दीगर सहाबा इकराम पर जो हालात पेश आए, उनमें तरह तरह की अज़ियतें और मुसीबतें, उन्हें असाब में मुबतला किया गया, ये सारे हालात उन्होंने बर्दाश्त किए हैं, फिर भी दीन छोड़ा नहीं, दीन इस्लाम नहीं छोड़ा उन्होंने, यानी ईमान को साबित कदम रहे, तो तकलीफ बर्दाश्त की थी, और फिर मदीना हिजरत की तो यहूदियों की तरफ से अज़ियतें थी, मुनाफिकीन की तरफ से अज़ियतें थी, ताने मारना, ताने मारना, ये बड़े बेवकूफ़ हैं, नसी मसाल,
उनका मजाक उड़ाया जाता मोमिन का कि अपना माल घर बार सब कुछ छोड़कर यहाँ मदीने में आ गए, है ना, ये फकीर बनकर जी रहे हैं। हालांकि मक्का में रहते दीन न छोड़ा होता अपना तो फिर आराम की जिंदगी गुजार रहे होते। तो ये यानी ताने पर ताने और असीयतें यहूद उन्हें परेशान करते, ये सारी तकलीफ और परेशानियां थी, फिर भी दीन नहीं छोड़ा, फिर भी नहीं छोड़ा। और जब सरदार ने इधर फरमा कर आ गए तो कुछ लोग वो भी थे कि जो मक्का से न निकल सके, उनके आकाओं ने रोका हुआ था, जो कुफर मक्का ने उन्हें रोका हुआ था, वो मदीना हिजरत न कर सके, उन्हें तरह तरह से अजाब दिया जाता, सख्तियां की जाती, लेकिन फिर भी वो ईमान से न हटे। तो ये सारी यानी इस्तेकामत साहबा में थी, और यकीन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ सबसे अफजल तमाम अंबिया मुसलिम में अफजल, तो आपके साहबा सारे अंबिया इकराम के साहबा से अफजल, सारे अंबिया इकराम के साहबा से अफजल। तो जब उन्होंने मुसीबतें बर्दाश्त की और सब्र किया तो क्या ये नहीं, इन्होंने नहीं किया, इन्होंने और आला तरीके से किया। लेकिन अब मौका ये था, अब फिर ये मौका था कि मुसलमानों के हालात में सख्त हो रहे थे, तो ये नहीं कि सहाबा के दिल में ये ख्याल आया था, ये नहीं, बल्कि अल्लाह ने खुद ही उन्हें तसल्ली दे दी और उन्हें थोड़ी सी हिम्मत बंधाई, हिम्मत बंधाई। ये हिम्मत यानी कि हिम्मत बंधाना होता है, कभी कभी ऐसा होता है कि आपने कोई काम नहीं किया लेकिन उसके बावजूद भी आपको यानी क्या अगर ऐसा हुआ तो तुम ये कर लोगे, क्या तुम ये कर लोगे, उसने कभी सोचा भी नहीं वो करने के बारे में, कभी सोचा नहीं, लेकिन उससे डरा गया था कि नहीं ऐसा कभी करना भी मत, अभी तक सोचा नहीं आएगा सोचना भी मत। तो ये इसी तरह अल्लाह तबारक तआला ने क्या तुम ये सोच लो कि ऐसे जन्नत में दाखिल हो जाओगे, मतलब ये है कि अल्लाह ताला सारा यानी सहाबा इकराम को हिम्मत दिला रहा है कि तुम अगलों का हाल देखना तो तुम्हारे दिल में थोड़ा सा सुकून होगा कि उन्होंने जो बर्दाश्त किया ये तो कुछ भी नहीं, ये तो कुछ भी नहीं, तो तुम्हारे दिल में थोड़ी सी हिम्मत और तसल्ली होगी। अब ये गज़वे अहज़ाब इसलिए कहते हैं कि 10,000 का लश्कर जमा हुआ, और इसे गज़वे खंदक इसलिए कहते हैं कि मदीने मुनव्वरा के बाहर खंदक खोदी गई थी, 12 किलोमीटर खंदक खोदी गई थी। ये जो खंदक, ये अरब में कभी किसी ने सोची भी नहीं थी, कभी अरब वालों ने कभी देखी नहीं थी, कभी सोची नहीं थी कि अपनी हिफाजत के लिए ऐसी खंदक भी खोदी जा सकती। आपने यानी लाल किला देखा हो अगर दिल्ली में, लाल किला, लाल किला और रोड के दरमियान में गहरी सी कायन गड्ढा है, अब पता नहीं है दिल्ली लेकिन था, और भी जितने किले होते हैं तो वहाँ किला और जमीन के दरमियान में यानी कि किले की दीवार के करीब में थोड़ा सा गड्ढा होता है, और वो गड्ढा इसलिए होता है, ये इससे खंदक कहा जाता है, ये इसलिए होता है कि दुश्मन आसानी से किले की दीवार तक न पहुंच जाए, उसे ये गड्ढे में उतरना पड़े, और अगर गड्ढे में उतरेगा तो हम उस पर हमला करेंगे, ये मकसद होता है। और जल्दी उस गड्ढे में इतना गहरा गड्ढा होता है कि कोई जल्दी उतरने की हिम्मत नहीं करता। तो ये सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब पता चला, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूंकि सन हिजरी 6 में ये सूरह हुदैबिया हुई थी, सन हिजरी 7 के बाद जो है उन्होंने ये वायदा तोड़ दिया था, और जब तोड़ दिया तो सरकार को पता था ये कभी भी कुछ भी कर सकते हैं। तो अल्लाह के रसूल ने जासूस भेजे यानी कि मुकायम किए हुए थे, लोगों को भेजा हुआ था कि तुम जो है निगरानी करते रहना, इनके हालात को देखते रहना, हालात देखते रहना कि ये कुछ उल्टा सीधा न करे। कहते हैं कि अब इन्होंने जब ये 10,000 का लश्कर कुफार मक्का ने जमा किया तो सरकार को पता चल गया, खबर मिल गई कि उन्होंने 10,000 का लश्कर जमा किया और उनका इरादा मदीने पर हमला करने का। सरकार को पता चल गया तो सरकार ने अपने सहाबा इकराम को जमा फरमाया और फिर फरमाया कि आप बताओ क्या करना चाहिए। सारे मशहूर दिन सलमान फारसी ने कहा, या रसूलल्लाह जब हमारे यहाँ ईरान में, फारिस में, ईरान में अगर कोई बाहर की ताकत, बाहर की हुकूमत अगर कोई हम पर हमला करती, हमारे मुल्क पर, हमारे शहर पर हमला करती तो हम खंदक खोदा करते थे, और जब शहर के बाहर खंदक खोद देते तो वो दुश्मन शहर से बाहर दूर रहता था, हमारे करीब नहीं आ सकता था। तो अगर खंदक खोदे तो कैसा हो, अल्लाह के रसूल ने फरमाया जोरदार मशवरा है, सलमान तेरा मशवरा जोरदार है, हम इस पर अमल करेंगे। तय हो गया कि भाई खंदक मदीने के बाहर खोद दी है, सारे सहाबा सरकार 3,000 सहाबा इकराम को लेकर चले। अब सरकार ने जो है 10-10 की जमातें बनाई, 10-10 की टोली बना दी कि ये 10 लोग एक साथ काम करेंगे, वो इतना हिस्सा खोदना है, ये 10 लोग इतना हिस्सा खोदेंगे,
ये 10 लोग इतना हिस्सा खोदेंगे, ये यानी कि खंदक की में हिस्सा तकसीम कर दिया गया कि सारे लोग जो है खंदक खोदे, और सरकार ने निशान भी लगा दिया कि यहां से लेकर यहां तक की हमें यानी खंदक खोदनी है, गड्ढा खोदना है, और कितना गहरा होना चाहिए, कद आदम के बराबर या उससे भी ज्यादा, कि आदमी उतरे तो उससे भी ऊंचा हो, उससे भी खंडा ऊंचा होना चाहिए, और इतनी चौड़ाई कि कोई घोड़ा भी कूद कर यहाँ ना आ सके, कोई घोड़ा भी कूदा कर यहाँ ना आ सकता, और इतनी चौड़ाई होनी चाहिए। सरकार ने तारीफ फरमाई, सहाबा खोदने के लिए लगे, खुद अल्लाह के रसूल भी उसमें शरीक हुए, और वो खंडर खोद खोद कर मिट्टी निकालते, और चंद समय कुछ लोग खोदते, कुछ लोग मिट्टी निकाल कर देते, और कुछ लोग उठा उठा कर मिट्टी ले जाते थे, सरकार भी मिट्टी उठाने में शरीक हुए, मिट्टी उठा कर ले जाते, और कहते हैं कि अल्लाह ये वो वक्त था कि कलस्तानी का जमाना, ये सहाबा इकराम के हालात भी ठीक नहीं थे, खाने पीने के इंतजाम भी नहीं थे, सहाबा इकराम ने भूख की वजह से अपने पेट पर एक पत्थर बांधा हुआ था। जाबिर का दिला कहते हैं कि एक वाकया ऐसा पेश आया कि हम खंदक खोद रहे थे, जाबिर का दिला की रिवायत है, बुखारी शरीफ में रिवायत मौजूद, जाबिर कहते हम खंदक खोद रहे थे, खंदक खोदते खोदते एक वक्त ऐसा आया कि रास्ते में एक चट्टान आ गई, एक बड़ी सी चट्टान आई, अब उस पर हम मार रहे हैं, हथौड़े मार रहे हैं, कुदाले मार रहे हैं, लेकिन वो टूट ही नहीं रही, बड़ी मजबूत और बड़ी चट्टान थी, टूट ही नहीं रही थी, हम यानी हमने सबने कोशिश कर ली लेकिन किसी से कुछ न हुआ, आखिरकार हम थक हार कर, और ये चट्टान इतनी बड़ी थी कि अगर उसे हटाया न जाए तो फिर दुश्मन उसके सहारे खंदक पार कर सकता था, इतनी बड़ी यानी चट्टान, ये पत्थर की चट्टान थी, तो हमने सोचा कि हटाना जरूरी है, और हमसे झूठ भी नहीं रही है, हम अल्लाह के रसूल की बारगाह में और सरकार की बारगाह में इसके आंसू पा, खंदक के दरमियान ऐसी इतनी बड़ी चट्टान आ गई है और झूठ भी नहीं रही, हमने बड़ी कोशिश की, सरकार ने फरमा के लाओ खुदा लाओ मेहबल, कहते हैं खुदा को कहते हैं खुदा लाओ मेहबल लाओ, सरकार ने बोली कहा मैं आता हूँ, चलो सरकार गुदान लेकर तशरीफ ले गए, गुदान तो आप समझते हैं टिकम, हाँ ये गुदान लेकर सरकार तशरीफ ले गए, और ले जाने के बाद जो है अब सरकार ने जो है अपना यानी मारा चट्टान पर, एक बार किया अल्लाह का नाम लेकर, एक बार किया तो चट्टान जो है वो टुकड़े टुकड़े हो गई, फिर दूसरा बार किया, अच्छा पहला बार किया तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया सहाबा खुशखबरी हो, मुल्के शाम की बशारत हो, कि मुल्के शाम अल्लाह ने मुल्के शाम मेरे लिए यानी हमारे लिए फतह फरमा दिया, फिर दूसरी पुकार मारी क्या ऐ सहाबा खुशखबरी हो, अल्लाह ने ईरान की फारिस की हमारे लिए फतह फरमा दिया, उसके खजाने भी हमें अता फरमा दिए, फिर तीसरी पुकार मारी ऐ मुसलमानों खुशखबरी हो, यमन के खजाने भी अल्लाह ने हमें अता फरमा दिए, यमन के दरवाजों को यानी उनके शाम के महलात को मैं देख रहा हूँ, और किस तरह के यानी खजाने को मैं देख रहा हूँ, और इसी तरह यमन के दरवाजों को मैं देख रहा हूँ, यहाँ से देख रहा हूँ, सरकार ने फरमाया अल्लाह ने वो हमारे लिए फतह फरमा दी, मतलब ये कि ऐ सहाबा वो तुम्हारे हाथों पर यकीनन फतह होकर रहेंगे, ये सरकार ने बशारत दी, हाल ये था कि खाने पीने के लिए कुछ था नहीं, लेकिन सरकार सहाबा को बशारतें दे रहे हैं कैसर और किस तरह की, यानी उनके शाम फतह होगा, ईरान भी फतह होगा, और यमन भी फतह होगा, सब मुसलमानों के कब्जे में आएगा, और कहते हैं चट्टान जो वो रेसा रेसा होकर रेत की तरह बिखर गई, रेत की तरह बिल्कुल रेसा रेसा होकर बिखर गई, ये यानी सरकार ने, तो हज़रत जाबिर का अब्दुल्ला फरमाते जब सरकार ने कुरान उठाई ना मारने के लिए तो सरकार की चादर मुबारक पेट मुबारक से हटी, तो मैंने देखा कि सरकार ने अपने पेट पर दो पत्थर बांधे, दो पत्थर बांधे हुए पेट, यानी कि काफी दिनों से सरकार ने कुछ खाया नहीं है, पेट अंदर चला गया, अंदर चला गया, सरकार ने दो पत्थर बांधे ताकि लगे कि हाँ सही सही, कहते हैं कि मैंने जब ये हाल देखा मुझसे रहा रहा नहीं गया, मेरी आंखों में आंसू आए, मैंने अल्लाह के रसूल से इजाजत तलब किया, सुना मुझे इजाजत दीजिए मैं थोड़ा घर जा रहा हूँ, सरकार ने कहा ठीक है जाओ जाओ, मैं जाकर इजाजत देकर अल्लाह के रसूल की अपने घर तशरीफ लाए, घर आकर बीवी से पूछा ऐ बीवी कुछ खाने पीने की चीज मौजूद है, मैंने सरकार की जो हालत देखी है मैं उससे सब्र ना हो सका, तो कुछ खाने पीने के लिए उनकी बीवी ने कहा कि और तो कुछ नहीं है, थोड़ा सा जौ है, एक सा के बराबर जो है थोड़ा सा जौ है, और एक बकरी का छोटा सा बच्चा है, बस इतना ही है, उन्होंने कहा कोई बात नहीं, तो एक काम कर वो जौ पीस पीस कर आटा बना, मैं तब तक बकरी का बच्चा सवा करता हूँ, और सवा करके जो है
उसके गोश्त के टुकड़े करता हूँ काटेंगे। उन्होंने बकरी का बच्चा सवा किया, खाल उतारे, गोश्त के टुकड़े किए, काटने में लगे, वो जो है आटा पीसने में लगी, थोड़ा सा आटा तैयार हुआ और थोड़ा सा गोश्त, एक बकरी का बच्चा छोटा सा था, वो बकरी का बच्चा थोड़ा सा गोश्त, ये जमा हुआ। खाते जान तला कहते हैं, तो हांडी चढ़ा और रोटी पकाना शुरू कर, मैं अल्लाह के रसूल को बुला बुलाता हूँ। ठीक है, लेकिन देखना जाकर सरकार के कान में जाकर कहना, जोर से मत कहना, दूसरे सुन लेंगे तो भी आ जाए। बिल्कुल रासदारी से कहूंगा। उसके बाद पूरा वाक्य मेरे ख्याल से आप लोग जानते हैं। जाबिर अब्दुल्ला जो है सरकार के पास गए, जाकर कान ही में काम था, लेकिन सरकार ने जो है सारे सहाबा, ए मुहाजिरान साहब चलो हजरत जाबिर की दावत, हजरत जाबिर ने दावत दी है। अब ये दौड़ते हुए बीवी के पास पहुंचे, अर्ज किया, या रसूलल्लाह, ए बीवी, हाल ये है कि सरकार 1450-3000 के करीब सहाबा इकराम सबको लेकर आ रहे हैं, या ये कि बाज बना था कि 1400 सहाबा इकराम, फिर ये 3000 सहाबा इकराम खंदक में काम कर रहे, सरकार ने आम ऐलान करा 650। अब ये सब आ रहे थे, ये सब परेशान थे। जाबिर की बीवी ने थोड़ा डांटा भी, मैंने पहले ही कहा था कि आहिस्ता कहना, कान में कहना, जोर से बोल दिए होंगे, क्या मैंने जोर से नहीं बोला, मैंने तो दाता और ये भी बता दिया था कि थोड़ा सा है। हद जाबिर की बीवी बड़ी समझदार थी और हद जाबिर से बड़ी थी, बड़ी उम्र की थी, तो हद जाबिर की बीवी कहते, तो फिर घबराओ जाबिर, अब मत घबरा, जब सरकार ला रहे हैं तो हमने सरकार की दावत की है तो हम उनका इंतजाम करेंगे, और सहाबा की दावत सरकार ने उन्हें बुलाया है तो उनका इंतजाम सरकार। और फिर हुआ भी ऐसा, सरकार ने हजरत जाबिर से कहा था कि घर जा और हांडी खोलना मत, आटा भी खाप दे, मैं आता हूँ, तब तक उसे उतारना मत। हांडी चूल्हे पर उबल रही थी, अंदर गोश्त उबल रहा था, आटा खाप दिया गया था। सरकार ने हजरत जाबिर की बीवी से कहा, कुछ और औरतों को भी मोहल्ले से बुला लो, यानी कि मोहल्ले से और औरतें भी बुला लो रोटी बनाने के लिए। वो आ गई, ये आटा जो है ढका हुआ, सरकार ने कहा खोलना नहीं, बस आटा लेती जाओ, रोटियां बनाती जाओ। अब वो रोटियां यानी पकाती जा रही है, सरकार एक रोटी लेते हैं, 10-10 आटा 10-10 सामान अंदर आते हैं घर के अंदर, सरकार एक रोटी लेते हैं, उसमें हांडी में से गोश्त निकाल कर डालते हैं, वो एक को दिया, फिर दूसरे को भी एक रोटी में गोश्त निकाल कर दिया, भाई लेता जा बाहर निकलता जा, ये सबको बांट कर, फिर दूसरे 8-10 आए उन्हें दिया, वो सब जा रहे ले लेकर जा रहे, कहते खा खा कर सारे सहाबा का पेट भर गया, खंदक में सारे भूखे थे, सबका पेट भर गया। चाहिए आप सोचें, अंदाजा करें कि ये भूख का आलम कैसा था और कैसे ये सहाबा इकराम भूखे थे और कितनी परेशानी में थे। उनकी परेशानी का आलम ये था, भूख का आलम, कि एक दिन तो इन्होंने जो है बदबूदार चर्बी जो जमा की हुई थी, वो चर्बी क्यों जमा करते थे, कि चिराग जलाने के काम आती थी और सारे कामों में आती थी, तो ये चर्बी जो बदबू मार रही थी बिल्कुल, के उस चर्बी को भी उन्होंने खाया, चर्बी खाई है, बदबूदार चर्बी जो कहते हैं कि हलक से उतरती नहीं थी, लेकिन भूख कितनी लगी थी कि एक दिन वो भी खा लिया, है ना। ये हालात हो गए थे, जिसमें हजरत जाबिर की ये रोटी गोश्त की दावत, सहाबा इकराम ने पेट भरकर खाना खाया। अब उसके बाद जो है ये सहाबा इकराम खंदक खोलते रहे, खंदक खोल ली गई, खंदक खोल दी गई। अब उसके बाद जो है 10,000 का लश्कर जब आया, आकर इन्होंने देखा है ये अजीब मामला, ये क्या किया इन्होंने, ये क्या किया, इसलिए अरब को पता ही नहीं था कि खंदक क्या चीज होती है। उन्होंने जब ये नई चीज देखी तो यानी कि सारे हक्का बक्का रह गए, हैरान परेशान। अब सारे लोगों ने खेमे लगाए, 10,000 का लश्कर इधर है, 3,000 उधर है, अब ये इधर से उधर चक्कर मार रहे हैं कि कहीं से रास्ता मिल जाए, कहीं से रास्ता मिल जाए। एक जगह थोड़ी सी खंदक तंग थी, थोड़ी सी तंग थी, तो वहां से जो है एक मरतबा मौका पाकर सहाबा इकराम भी जो है बिल्कुल मुस्तैद थे, एक तरफ कबीले अंसार में कबीले औस, एक तरफ कबीले खजरज, थोड़े से अंसार बीच में, मुहाजिरीन सरकार के साथ बीच में, थोड़े से जो है पहले तो सारे यहाँ थे, 3,000 यहाँ थे, लेकिन बाद में यहूदियों ने धोखा दे दिया, जो मदीने के अंदर यहूद थे। यानी इसको मैं आपको यूँ समझाऊ ना कि यूँ समझे कि ये ये सामने ये के खंदक दरमियान में खोदी गई है, सहाबा इकराम यहाँ पर मौजूद है, मदीना पीछे है, तीनों तरफ पहाड़ है, तीनों तरफ मदीने के तीनों तरफ, इधर भी पहाड़ है और पीछे भी
पहाड़ और बीच में मदीने की बस्ती है और वहां औरतें और मर्द और वहीं पीछे यहूद भी है, बिल्कुल उधर कोने में पीछे यहूद है। इधर 10,000 का लश्कर बीच में खंदक है, एक तरफ अंसार के औस बल्ले औस के साहबा है, एक तरफ खजरज के साहबा, बीच में कुछ अंसार साहबा और कुछ महाजरीन साहबा, ये लोग हैं। अब ये यानी कि इनसे मुकाबला, लेकिन उधर यहूदियों के बारे में पता चला कि उन्होंने धोखा दे दिया और वो जो है कुफार के लिए अपना रास्ता खोल सकते हैं। अगर वो रास्ता खोलेंगे, अपना किला खोलेंगे, तो फिर वो उनके रास्ते से उनके किले के जरिए से मंदिर में दाखिल हो सकते हैं। तो जब उनके बारे में ये पता चला, सरकार ने चंद सहाबा इकराम को भेजा कि उनके हालात पता करो कि क्या वाकई उनका ये इरादा है। तो हजरत साद इब्ने उबादा, हजरत साद इब्ने मुआस रज़ियल्लाहु तआला और हजरत अब्दुल्लाह इब्ने रवाहा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अजमईन, ये चंद सहाबा इकराम को सरकार ने यहूद के हालात जानने के लिए भेजा। वो गए और जाकर मालूम किया, पता चला वाकई ऐसा मामला है कि वो लोगों ने धोखा किया है और हमारे साथ जो वायदा था वो तोड़ दिया। अब सरकार को जब ये पता चला तो बच्चों और औरतों की फिक्र हुई, तो चंद अंसार साहबा को तबले औस के चंद अंसार साहबा को वहां भेज दिया और मदीने में हिफाजत के वहां भेज दिया गया। अब वहां जो है कुछ अंसार चले गए या थोड़े से रह गए। एक मरतबा मौका पाकर तो यानी कि एक काफिरों में से एक शख्स जो है वो इब्ने अब्देबुद, उसका नाम था अब्दुल्लाह इब्ने अब्देबुद, वो हारिस इब्ने अब्देबुद, ये दाखिल हो गया। इकरमा इब्ने अबू जहल और कुछ कुफार, ये दो तीन जो है वो पार करके आ गए। अब जो हारिस इब्ने अब्देबुद था, ये इब्ने अब्देबुद जो बड़ा पहलवान आदमी था वो आ गया, और आने के बाद जो है हजरत अली के अबी तालिब, वो जब आया और पुकारने लगा है कोई जो मुझसे मुकाबला करे, हजरत अली खड़े होने लगे। सरकार ने कहा बैठ जा, वो इब्ने अब्देबुद है। हजरत अली यानी फिर उससे पुकारा है कोई जो मुझसे मुकाबला करे, हजरत अली फिर खड़े होने लगे। सरकार ने कहा है नहीं बैठ जा, वो इब्ने अब्देबुद है, बड़ा पहलवान आदमी है। फिर तीसरी बार क्या है कोई जो मुझसे मुकाबला करे, हजरत अली फिर खड़े होने लगे। सरकार ने कहा यानी बैठ जा, वो इब्ने अब्देबुद है। हजरत अली ऐसा तैयार से हुआ, वो इब्ने अभी इब्ने अब्देबुद है तो फिर मैं भी कम नहीं हूँ। या सल्लल्लाहु देखे मेरी बहादुरी, सरकार ने इजाजत दी, गए और जाकर एक ही बार में उसका मामला तमाम कर दिया। एक ही बार में उसे जो है उसका मामला तमाम किया। जब उसे कत्ल किया तो इकरमा इब्ने अबू जहल और दीगर जो थे वो भाग गए। उसके अलावा दो तीन यानी मुकाबले हुए, मुसलमानी तीर अंदाजी हुई, इधर मुसलमानों की तरफ से तीर बरसाए गए, कुफार की तरफ से तीर बरसाए गए, उसमें 6 सहाबा इकराम शहीद हुए, 10 कुफार कत्ल किए गए। ये बस ये थोड़ी सी जंग हुई, वरना उसके अलावा वो भी देखते रहते कि क्या करें। और मदीने यानी यहाँ भी सहाबा इकराम बिल्कुल मुदाफियत में थे, और वहां से यानी ये जो तीर चले थे मुसलसल तीर अंदाजी हो रही थी, सहाबा भी तीर बरसा रहे थे और उनका दिफा कर रहे थे। तो उस मौके से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और सहाबा इकराम की ज़ोहर असर और मगरिब तीनों नमाजें फौत हो गई, कज़ा हो गई। ईशा की नमाज के साथ ये तीनों नमाजें पढ़ी गई, एक अजान हुई, हज़रत बिलाल ने अजान दी और उसके बाद जो है इक़ामत की गई, तो ज़ोहर फिर असर फिर मगरिब और फिर इक़ामत के बाद ईशा की नमाज पढ़ी गई। तो उस वक्त अल्लाह के रसूल ने फरमाया था कि अल्लाह तआला इनकी कब्रों को और इनके घरों को आग से भर दे, ये सरकार ने उनके लिए बददुआ फरमाई। बहरहाल उसके बाद जो है अल्लाह तबारक व तआला ने या एक दिन सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है आंखें बंद किए, चादर अपने चेहरे पर डाले हुए बैठे थे, फिर चादर हटाई और आपने इरशाद फरमाया साहबा खुशखबरी हो, अल्लाह ने मदद का जो वादा किया था मदद भेज दी, अल्लाह ने मदद भेज दी है। उसके बाद जो तेज आंधी चली, इतनी तेज कि उनके खेमे जो खेमे बांधे हुए थे वो हवाओं में उड़ने लगे, उनकी आग से उनका सामान जलने लगा और अफरा तफरी मच गई। अबू सुफियान ने जब ये अफरा तफरी मच गई थी सारे, इतनी तेज हवा मदीने में था, यानी हाल ये था कि बीच में सिर्फ खंदक थी, इतना ही फासला, हवा उधर चल रही थी, इधर लोग आराम से बैठे हुए थे, आराम से देख रहे थे कि इनके हालात जो है खराब हो गए। सरकार ने फरमाया कौन है जो इनके हालात देख रहा है, कौन है जो इनके हालात देख रहा है, इनके खेमों में क्या हालात है और इन लोगों का क्या हाल है देख रहा है। एक बार फरमाया, दो बार, तीन बार कोई खड़ा नहीं था। सरकार ने हुज़ैफ़ा इब्ने यमान जो साहिब सिर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल के राजदार है, उनसे फरमाया हुज़ैफ़ा तुम जाओ और ये जो है तुम जाओ, तुम कयामत में तुम मेरे साथ रहो, मेरे साथ रहोगे, जन्नत में मेरे साथ रहोगे। तो ये हज़रत यमान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु गए और सरकार ने फरमाया था जाकर कोई छेड़खानी मत करना, तुम्हें चुपचाप जाकर सिर्फ
देखना है कि क्या हालात है, अगर मौका मिले भी तब भी कोई छेड़खानी मत करना, सिर्फ हालात देखकर आ जाना। कहते मैं गया और जाकर देखा, सबके हालात तबाह थे, सारों के खैमे उड़े थे, सब इधर उधर दौड़ रहे थे, कहीं आग लगी हुई थी और सब परेशान थे, हवा में टिक नहीं पा रहे थे, खड़े नहीं रह पा रहे थे। और ऐसे में अबू सुफियान सबको जमा करके खड़ा यानी बैठा था और उसने ये मशवरा किया कि लोगो अब हम जो है मक्का की तरफ वापस चले जाएंगे, हम वापस जाएंगे, जो मैं तो जा रहा हूँ, जिसे मेरे साथ वापस आ रहा हो आए, जिसे ना आना हो ना आए, हम तो जा रहे हैं, मैं तो जा रहा हूँ। कहते ये बात सुनी, कहते हम हजरत हुसैफा कहते कि बड़ा दिल कर रहा था कि कुछ करूँ, एक आपको वहाँ छेड़खानी करूँ और एक आपको कत्ल करूँ, दिल कर रहा था, मौका भी बहुत अच्छा था, लेकिन अल्लाह के रसूल का हुक्म था इसलिए मैं चुपचाप खामोशी से लौट आया और आकर अल्लाह के रसूल को खबर दी कि यार सुल्तान उनके तो कदम उखड़ चुके हैं, अल्लाह ने उनके कदम फेर दिए, अब वो वापस जा रहे हैं। सरकार ने उस मौके पर फरमाया अब के यानी इसके बाद जो है ये कुफारे मक्का कभी हम पर हमला नहीं करेंगे, अब इंशाअल्लाह हम इन पर हमला करेंगे, अब इनकी हिम्मत हम पर हमला करने की नहीं होगी। और फिर हुआ भी ऐसा ही, सरकार ने फतह मक्का के मौके पर हमला किया और मक्का को फतह फरमाया। तो ये गज़वे अहज़ाब के मौके पर यह आयत मुबारका नाज़िल हुई थी और अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों को ये हिम्मत दिलाई कि यानी कि मुसलमान होने के बाद हिदायत तुम्हें मिली तो इस हिदायत को संभालना इतना आसान नहीं, इस पर बड़ी तकलीफें आ सकती, बड़ी मुसीबतें आएंगी, तुम अखलों का हाल देखो जो तुमसे पहले गुजरे, अगली उम्मतों के और अगले लोगों के हालात बयान करना ये जो है अल्लाह की सुन्नत है, ये अल्लाह तबारक तआला की सुन्नत है कि उसके जरिए से हमें इबरत भी होती है और उसके जरिए से हमें जो है उनके नक्शे कदम पर चलने का तरीका भी मिलता है। और ये कोई बंदा सिर्फ अल्लाह की रहमत और रसूल की शफाअत पर भरोसा रखकर है ना हाथ पर हाथ धरे बैठे रहे और अमल ना करे, कहते ये बेवकूफ़ी, ये बेवकूफ़ी है कि वो क्या कह रहे हैं अल्लाह की रहमत से बहुत है, अल्लाह बड़ा रहमान और रहीम है, बड़ा करीम है, पर अल्लाह के रसूल की शफाअत से हम जन्नत में चले जाएंगे। कहते अगर कोई ये सोचकर अमल न करे सबसे बड़ा बेवकूफ़ है वो, इसलिए अल्लाह ने फरमाया क्या तुम ये गुमान करते हो ऐसे ही जन्नत में चले जाओगे बगैर अमल के, नहीं आप आमाल सालेहात करें फिर अल्लाह की रहमत से उम्मीद रखें, रसूलुल्लाह की शफाअत से उम्मीद रखें तो अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें यानी अपने फजल व करम और अपनी रहमतों से भी ढांप लेगा और रसूल की शफाअत भी नसीब होगी। रसूल की शफाअत के हुसूल के लिए और अल्लाह की रहमतों को पाने के लिए तुम्हें आमाले सालेहा करने होंगे, जब आमाले सालेह थोड़े बहुत आमाले सालेह होंगे तो अल्लाह की रहमत आएगी तो फिर रसूल की शफाअत तुम्हें मैसर होगी। इस पर ये सवाल पैदा होता है तो यानी इसका मतलब ये हुआ कि यानी बगैर आमाले सालेह के कोई बंदा जन्नत में नहीं जा सकता, कोई बंदा जन्नत में नहीं जा सकता, कोई इंसान के जो मुसलमान हुआ और मर गया, मुसलमान हुआ और मर गया वो जन्नत में नहीं जाएगा, वो जन्नत में नहीं जाएगा। तो या ऐसे जो भी लोग के जो इस्लाम में दाखिल हुए आमाले सालेहात किए बगैर वफात पा गए, शहीद हो गए या वफात पा गए तो क्या वो जन्नत में नहीं जाएंगे कि उन्होंने तो अमल किया ही नहीं कुछ। तो यानी जन्नत के हुसूल के तीन तरीके, जन्नत मिलने के तीन तरीके, तीन सूरतें हैं। एक ये यानी एक उसमें से यह है कि कसबी, कसबी यानी कि जन्नत का हुसूल कसबी हो, हम आमाले सालेहात करें और आमाले सालेहात के बदले में अल्लाह हमें जन्नत अता फरमाए, यह है कसब यानी जन्नत कमाना, ये हमें कमानी पड़े। अगर अल्लाह ने तुम्हें मोहलत दी, अल्लाह ने तुम्हें उम्र दी, अल्लाह ने तुम्हें जिंदगी दी, ईमान के साथ जिंदगी अता फरमाई तो फिर तुम्हारे लिए आमाले सालेहात जरूरी है, अब तुम्हें कसब करनी पड़ेगी कि अल्लाह ने ये जो जिंदगी दी थी वो जन्नत कमाने के लिए अता फरमाई। और दूसरी अल्लाह तबारक व तआला जन्नत अता फरमाता है, दूसरा तरीका अताई, अताई जन्नत, और वो कैसे, वो किसी के जरिए से, किसी के वास्ते से अल्लाह जन्नत अता फरमाए, यानी वो बंदा तो जन्नत के लायक नहीं था, अल्लाह ने रसूल की शफाअत से या किसी और यानी बंदे की वजह से उसे जन्नत अता फरमा दी। जैसे वो बिल्ली वाला वाकया अल्लाह तबारक व तआला ने यानी उस बिल्ली को, उस प्यासी बिल्ली को या प्यासे कुत्ते को, कुत्ते का वाकया
प्यास से भूखते को एक बंदे ने जो है अपने मोजे में पानी भरकर उसे पानी पिलाया, अल्लाह ने उसकी वजह से उसकी मगफिरत फरमा दी। नामे अहमद बन इसराइल के एक आदमी ने हजरत बड़ा गुनहगार था, उसने यानी कि नामे अहमद को सिर्फ चूम लिया, उस चूमने पर अल्लाह ने उसकी मगफिरत फरमा दी और उसे जन्नत अता फरमाई। तो ये अताई के किसी वजह से उसे जन्नत अता कर दी जाए। और एक है वहबी, वहबी तरीका, यानी कि अल्लाह खास अपने फज़्लो करम से जन्नत अता फरमाए। वो कैसे? एक हदीस आपको याद होगी, मैंने बयान अक्सर बयान की है कि वो जन्नत यानी कि मैदान कयामत में एक बंदा होगा जिसके पास सिर्फ एक नेकी होगी, और एक बंदा वो होगा कि जिसके पास सिर्फ एक नेकी कम हो, एक नेकी कम। अल्लाह फरमाएगा कि तेरे गुनाह और नेकियां दोनों बराबर है, अब अगर तू एक नेकी के हिस्से तलाश करके लाए तो मैं तुझे जन्नत में भेज दूंगा, जन्नत दे दूंगा, जा एक नेकी तलाश करके ला। वो अपने माँ बाप, रिश्तेदार, दोस्तों, अहबाब, औलाद सबके पास जाएगा और एक से भीख मांगेगा कि एक नेकी दे दो, लेकिन कोई देने के लिए तैयार। हर कोई ये कहेगा यार तुझे एक दे दी और वही एक मेरे लिए कम हो गई तो मेरा क्या होगा, नहीं मैं नहीं देता, कोई नहीं देगा। ये तलाश करते करते मांगते मांगते एक आदमी मिलेगा, वो कहेगा भाई क्या क्यों परेशान है, भाई एक नेकी की जरूरत है जन्नत में जाने के लिए, अगर कोई दे दे तो कल मैं तुझे देता हूँ, मैं तुझे एक नेकी देता हूँ। और वो भी ताज्जुब है, लेकिन उसको तो एक चाहिए थी खुशी के मारे जो खुशी खुशी एक नेकी लेगा, जल्दी से दौड़ता हुआ भागा इलाही हाजिर, अल्लाह ये एक नेकी लेकर आया। अल्लाह फरमाएगा, हालांकि अल्लाह सब जानता है, लेकिन अल्लाह ताला फरमाएगा ऐ बंदे तुझे इस मुसीबत और परेशानी के आलम में जहाँ हर कोई हर किसी को अपनी फिक्र है, तुझे वो कौन मिल गया जिसने तुझे एक नेकी दे दी, एक नेकी दे दी, कौन मिला? क्या मौला वो एक बंदा था उसने दे दी, क्या बुलाना? वो बंदा जाकर उसे बुला कर लाएगा, वो रब की बारगाह में हाजिर होगा। अल्लाह फरमाएगा ऐ बंदे बता बता तूने इसको एक नेकी क्यों दे दी, क्या तुझे जरूरत नहीं है नेकियों की? बंदा अर्ज करेगा मौला मेरे नामे आमाल में गुनाह ही गुनाह है, गुनाहों के अंबार लगे हैं और मेरे नामे आमाल में सिर्फ एक नेकी थी, मैंने सोचा। देखिए ये एक दूसरे की मदद का फायदा, एक दूसरे की मदद और हेल्प करें उसका फायदा हमें दुनिया आखिरत में हर जगह मिलेगा। कहते मैंने ये सोचा कि मेरे पास तो एक नेकी है, एक नेकी से मेरा कोई भला तो होने वाला नहीं, मेरा तो कुछ होने वाला नहीं, तो मैंने सोचा मेरा भला ना होता हो तो ना हो, कम से कम इसका तो भला हो जाए, कम से कम किसका तो भला, मैं ना जाऊं जन्नत में, एक नेकी से मैं कोई जन्नत में नहीं जाने वाला, मेरे पास तो गुनाहों के अंबार है, एक नेकी, इस एक नेकी से मैं जन्नत में नहीं जाने वाला, तो मैं ना जाऊं मैं जहन्नम में चला जाऊं, कम से कम मेरा ये भाई तो जन्नत में चला जाए, वो ये हमदर्दी है ना। तो कहते मैंने इसको दे दी, अल्लाह ताला फरमाएगा दोनों जन्नत में जाओ, दोनों जन्नत में जाओ। तो ये अल्लाह की अता है, ये वहबी तरीका है जन्नत अता फरमाने का, ये अल्लाह के फजल करम से अता की जाएगी। तो बहरहाल हालांकि सबको जितनों को जन्नत मिलेगी ना वो अल्लाह के फजल करम ही से मिलेगी, लेकिन बस ये कि किसी को इस नाम से दी जाएगी कि तेरे आमाल के बदले तुझे जन्नत दी जा रही है, किसी को इस नाम से दी जाएगी कि तुझे इसकी वजह से दी जा रही है, और किसी को अल्लाह अपने फजल से अल्लाह फरमाएगा कि जा मैंने तुझे जन्नत में दाखिल, मैंने दाखिल किया। तो बहरहाल अल्लाह तबारक व तआला हमें मुसीबतों और परेशानियों पर सब्र करने की तौफीक अता फरमाए। वाकुल दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। الفاتحة.